to unlock. System UI. More button. Device unlocked. System launcher. Gallery. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Page 2, 15 apps. हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो पे। दोस्तों, अगर आप लोगों की मोबाइल में इस तरह आवाज़ आ रही है, आप लोगों को एक उंगली से कुछ भी कर रहे हो, तो यहाँ पर जैसे कि कोई भी एप्लीकेशन दबा रहे हो तो इस तरह की आवाज़ आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सही करते हैं आज के इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप लोग दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर देखोगे आप लोग दो उंगलियों को इस्तेमाल करना है आप लोगों को। यहाँ पर देखिए दो उंगलियों से मैं कर रहा हूँ तो यहाँ पर स्क्रीन चल रही है, लेकिन एक उंगली से अगर मैं करूँगा तो यहाँ पर देखिए एक उंगली से कर रहा हूँ तो नहीं हो रहा है, स्क्रॉल इधर से उधर नहीं हो रहा। ठीक है, अगर दो उंगली से अभी करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो आप लोग हो रहा है। तो ऐसे ही आप लोगों को यहाँ पर देखिए कोई एप्लीकेशन भी ओपन करना है इसी तरह। जैसे कि यहाँ पर देखिए कॉन्टैक्ट का ये देखिए एप्लीकेशन दिए गए हैं, तो कॉन्टैक्ट का एप्लीकेशन अगर एक बार क्लिक कर रहा हूँ तो ओपन नहीं हो रहा है। इस पर दो बार अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ओपन हो रहा है। तो इस तरह आप लोगों को देखिए ऊपर नीचे भी करना है, तो एक उंगली से नहीं हो रहा है, दो उंगलियों का इस्तेमाल करना है। मतलब कि आप लोगों को दो उंगलियों से इस्तेमाल करोगे तभी होगा। बैक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए एक उंगली से नहीं हो रहा है, मतलब एक बार नहीं हो रहा है तो दो बार टाइप करेंगे। तो इसी को प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आप लोग करना क्या पड़ेगा, तो यहाँ पर देखिए सिंपल सा आप लोगों को सेटिंग में जाना है। ठीक है, दो उंगलियों से करेंगे और यहाँ पर सेटिंग पे आ जाएंगे। सेटिंग पे दो बार टाइप करेंगे। सेटिंग पे दो बार जैसे ही तो आप करोगे तो यहाँ पर आप लोग देखोगे इस तरह आप लोगों को दिखेगा। तो सबसे नीचे आप लोगों को चले जाना, जहाँ पर आप लोगों को दिखेगा ऐसे यहाँ पर देखोगे आप लोग ऑडिशनल सेटिंग, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो ऑडिशनल सेटिंग लिखा हुआ है। इसी ऑडिशनल सेटिंग पे आप लोगों को जाना है। ठीक है, ऑडिशनल सेटिंग पे आप लोगों को जाना है, उसके बाद क्लिक करना है। ऑडिशनल सेटिंग पे जैसे क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पर थोड़ा नीचे आप लोगों को आ जाना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेसिबिलिटी का। तो आप लोग चेक कर लोगे अपने मोबाइल फ़ोन में, आप लोगों को दिख जाएगा। अगर डायरेक्ट कहीं कहीं किसी के मोबाइल में क्या रहता है, डायरेक्ट इस पेज पे ही आप लोगों को एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिल जाएगा। तो एक्सेसिबिलिटी पे आप लोगों को जाना है। तो जैसे कि इसमें ओरिजिनल सेटिंग के अंदर दिया गया है, ये रेडमी का मोबाइल फ़ोन है, तो रेडमी के मोबाइल फ़ोन में ओरिजिनल सेटिंग के अंदर यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन दिया गया है। ठीक है, एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करना है। एक्सेसिबिलिटी पे आप लोग क्लिक करोगे तो वहाँ पर आप लोग मिलेगा टॉक बैक। टॉक मतलब बोलना रहता है, बैक यहाँ पर देखिए लिखा भी है स्पीक आइटम्स ऑन स्क्रीन, मतलब स्क्रीन पे जो भी आइटम है वो ऑन रहेंगे, है मतलब स्पीक बोलेंगे मतलब। तो इस पर क्लिक करेंगे, दो बार क्लिक करेंगे और इसको ऑफ कर देना आप लोगों को। देखिए ये देखिए मैंने दो बार क्लिक किया, देखिए टॉक बैक लिखा है स्टॉप। तो इस पर ओके पे क्लिक करेंगे और बंद करेंगे। यहाँ पर देख सकते हो बंद हो चुका है। अभी नॉर्मल जैसे मोबाइल होता है वैसे ही यहाँ पर देख सकते हो आप लोग काम कर रहे हैं। देखिए मैं डायरेक्ट बैक आ गया हूँ, आप लोग देख सकते हो आप लोग कुछ भी नहीं हो रहा है। अभी सिंपल सा जैसे नॉर्मल मोबाइल चलता है वैसे ही चलता है। कोई भी एप्लीकेशन ओपन करना है तो डायरेक्ट ओपन हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो चल रहे हैं। ठीक है, एक बार आप लोगों को और बता देता हूँ। यहाँ पर जाएंगे सेटिंग में, सेटिंग में आप लोग को जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आप लोगों को ढूंढ लेना है एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन। एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन नहीं, यहाँ पर ऑडिशनल सेटिंग दिया गया। ठीक है, ऑडिशनल सेटिंग दिया गया तो ऑडिशनल सेटिंग में जाएंगे, उसके अंदर एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन दिया है तो एक्सेसिबिलिटी पे जाएंगे। एक्सेसिबिलिटी पे जाने के बाद टॉक बैक का ऑप्शन दिया है, टॉक बैक पे क्लिक करोगे और यहाँ पर इसको बंद कर देना है। यहाँ एक्सेसिबिलिटी के टॉक बैक के अंदर जाने इसको बंद करते हैं। इसको मैं ऑन करूँगा तो यहाँ पर देखोगे आप लोग, देखिए ये देखिए आवाज़ मारने लगा है। तो सिंपल से इसको बंद कर देंगे। सो दोस्तों, ये ट्रिक आप लोगों की काम कर रही है नहीं कर रही है आप लोग कमेंट करके जो बताइए। और आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि हमारी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। सो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, ऑल द बेस्ट।